मसाज का पद्य से सुना। मैंने सोचा नहीं था मुझे दोबारा कभी वैसा फील होगा। ये क्या कर रही हो? क्या हुआ? क्या तुम अभी किसी दूसरी लड़की के बारे में सोच रहे थे? लेकिन तुम्हें कैसे पता? नहीं नहीं नहीं, यूकी के बारे में नहीं सोच रहा था। अरे इतनी जोर से मत दबाओ। सुनो कूजे, जी मैम। अगर तुम चाहते हो कि मैं ये भूल जाऊं तो तुम्हें थप्पड़ खाना पड़ेगा। थप्पड़ काफी अच्छा था। बेवकूफ।